सो हाय गाइस, मैं हूँ ध्रुव पटेल और अभी मैं पहुँचा हूँ रेलवे स्टेशन यहाँ टोरंटो पे। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो यहाँ पर भी इंडिया के जैसे ही रेल की पट्टियाँ होती है। सी बिल्कुल इंडिया जैसा सीन है। ऐसा ही लग रहा है कि मैं अभी कनाडा में नहीं, इंडिया में हूँ। अगर ऐसे ही कनाडा के बारे में और ज़्यादा फैक्ट्स जानने हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।